Hi everyone, how are you all? Hope you guys are doing wonderful. And today I'm going to do another review and this product is a quite hype product. Agar aapne nahi dekha to you will be introduced to this today. And the product that I'm going to discuss about today is this one, Derma Suction. So this product is an amazing product for self-care. But before we talk about it, if you haven't subscribed, do subscribe, hit that notification bell, and do consider following me on Instagram. I'll put my handle on the screen. And with that, let's begin. Okay, so this is the box in which I got it. Aur iske saath mujhe mila tha ye. This is basically the tool. This is what it looks like. Yes. इसके कई सारे ब्रांड्स ने वेरिएंट्स निकाले हैं. द वन आई हैव इज़ बाय दिस पर्टिकुलर नेम, डर्मा सक्शन ही है इसका नाम. एंड इट्स अ पोर क्लेंजर. सो वॉट बेसिकली इट डज इज इट क्लेंजेज योर पोर्स, इट सक्स आउट द डर्ट, द गंक आउट ऑफ योर स्किन, एंड द ब्लैक हेड्स, वाइट हेड्स, वट एवर इज इन योर फेस ड्यू टू द मास्क. ऑल्सो वी आर getting so much sweat and that gunk around our mouth area, whatever is covered. So this is going to take care of that. Now, I would tell you ki iske saath mujhe kya kya mila tha. So the first thing is, this is the tool. Ye on off ka button hai, dekhiye, on ho gaya, ye off ho gaya, ye slow ho gaya. So teen settings hai, on, medium and then shut, okay. एंड ये इसका एरिया है जहाँ पे आप सेल्स लगाएंगे. सो द सेल्स आर द पेंसिल सेल्स बट नॉट द स्लिमर वन. जो पहले आते थे ना वो वाले सेल्स इसमें लगेंगे. ओनली टू सेल्स. सो दैट मेक्स इट पोर्टेबल. यू कैन कैरी इट अलॉन्ग इफ यू आर ट्रैवलिंग, इफ यू आर ऑन द गो, देन ऑल्सो यू कैन यूज इट. इट्स क्वाइट हैंडी. नेक्स्ट अप इज द इसके जो ऊपर लगते हैं इस तरह के हेड्स. So it comes with four suction heads. You can see here on the box. 1, 2, 3, 4. So the first one is a wider one. So it is going to clean the bigger surface, overall surface ko clean kar dega. This is a sonic head. It will exfoliate and pull out all the gunk out of your face. This one and this. Goes like next this. Next up will be this one. This head. This head is a round head, and this round head is going to suck out the black heads. Look at the size. It's smaller than the other one that I showed you earlier. Next up is comparatively smaller. And this head, as you can see, is gentle and can be used every day. Like, aap roz agar chahe to bhi kar sakte hain because it's very small and it will be gentle. Next up, the last one is this one. This is kind of an oval one. And this one is going to get into the corners of the nose or the mouth. Like this area where it's very tiny space is there. So you just have to fix this and take this on that area and move it around. So now I'm going to demonstrate how I use it. And before I start with it, I would put across a disclaimer that if you have super sensitive skin, then don't try to use it without the prior consultation with your dermat. Okay, so that's the way we are going to roll with it. Now when it's out of my face, so I'm firstly using this one, the oval one around my nose. You can see I have some marks from the breakouts. Aur ek mera aaya tha breakout, but now it's subsiding. So it also takes care of the gunk from the acne, but I'm not going to touch it because it's already subsiding. But aap chahe to usko touch kar sakte hain agar aapke face pe koi aisa pimple ho jo almost dry ho chuka ho and it's about to fall off, then only I think you should do it. Otherwise don't touch your pimples. इसमें मेंशन है कि आप कर सकते हैं, बट मुझे लगता है कि यू शुड जस्ट लीव इट अलोन, इट विल सबसाइड ऑन इट्स ओन. सो लेट्स केटर टू द ब्लैक हेड्स और द व्हाइट हेड्स. सो आई एम गोइंग विद द माइल्ड सेटिंग, दिस वन, एंड नाउ आई एम गोइंग ऑन माय नोज. आई हैव क्लीन माय फेस
एंड इसको बस आप रखें एंड जस्ट पुल इट लाइक दिस. हाँ एंड डोंट होल्ड इट फॉर लॉन्ग. सो ये ऐसे सक कर रहा है जो भी गंक होगा अराउंड योर नोज या ऑन योर फेस. इट इज गोइंग टू जस्ट रिमूव इट ऑल. ओके सो लेट मी चेक कुछ इसमें आया है कि नहीं गंक. सो आई हैव गॉट लिटिल बिट ऑन दिस एज इफ यू कैन मेक आउट. थोड़ा सा ही है, बहुत ज़्यादा नहीं, बिकॉज आई कीप क्लीनिंग माई फेस ऑफन. तो एक मैं बात आपको बोलूँगी कि वेन यू आर यूजिंग इट डोंट कीप यूजिंग इट ऑन द सेम प्लेस ओवर एंड ओवर अगेन, नहीं तो बहुत रेड हो जाएगा. देखिए आप मेरा देख रहे हैं, अभी ऑलरेडी मैं बहुत धीमे से कर रही थी तो भी ये काफ़ी रेड हो गया. तो आप उसमें ज़्यादा प्रेशर ना डालें, क्योंकि मेरी तो बहुत सेंसिटिव स्किन है, सॉन्सिटिव. तो अगर आपकी भी मेरी तरह सेंसिटिव स्किन है तो यू डोंट हैव टू पुट लॉट ऑफ प्रेशर एंड डोंट स्टिक टू वन एरिया फॉर अ लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम. सो नाउ आई एम यूजिंग द राउंडेड वन फॉर एक्सफोलिएशन. सो दैट्स हाउ इट वर्क्स. See, just have to move it along. देखिए हो रहा है ना, लाइन बन गई. You can use it on your neck as well. So now I will show you why I was saying कि ज़्यादा देर तक इसको नहीं करना. See the red lines. सो इफ़ यू कीप ऑन डूइंग इट फॉर अ लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम, ये तो एक सेकेंड में ठीक हो जाएगी, पर अगर आपने बहुत ज़्यादा प्रेशर कर दिया ना तो इट माइट रुइन द टेक्सचर ऑफ योर स्किन. सो यू हैव टू बी वेरी केयरफुल दैट यू डोंट पुट लॉट ऑफ प्रेशर एंड डोंट स्टिक टू वन प्लेस फॉर अ लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम, बिकॉज इट्स मूविंग एंड सकिंग द गंक आउट ऑफ योर फेस. तो ज़्यादा प्रेशर नहीं लगाना है आपको. सो अभी आपने देखा, अभी दो सेकेंड पहले ये कितना रेड और लाइन्स बना हुआ था और अब एकदम ठीक हो गया. So this you have to keep in mind. So now again, this is going to just put the pressure on your skin, or it also helps the skin in kind of a massaging motion. Na, to wo wrinkles form nahi hone dega, kyunki wo aapke skin ko move karega. So now I'm using the other rounded one. This one is a smaller one, aur ye wala basically it does a gentle suction. So this is for everyday, right? If you want to use it for everyday purposes, this one will work best. Instead of using the tools that they use in the parlor, if you use this, like not every day but at least twice a week, then also it will keep your skin cleaner. So I will show you that there is some gunk in this. आई होप द कैमरा, ये इधर देख रहे हैं आप इस कॉर्नर में, दिस इज़ द कंक दैट केम आउट ऑफ माई फेस. ऑल दो मैं दूसरे टूल से जब कर रही थी तब उससे नहीं आया था, बट दिस वन डिड एक्सट्रैक्ट. तो अगर आप डेली बेसिस पे या वंस और ट्वाइस अ वीक यू आर यूजिंग इट, देन इट इज़ गोइंग टू टेक केयर ऑफ ऑल दैट डेब्रिस दैट इज़ ऑन योर फेस विच यू के नॉट सी फ्रॉम योर नेकेड आई. सो इट्स नॉट नेसेसरी टू यूज़ ऑल द टूल्स एवरी डे, लाइक ये मैं नहीं अब यूज़ कर रही क्योंकि आपको मैंने एक डेमो देना था कि एग्जैक्टली दिस वर्क्स द वे इट डज. एंड बेसिकली इट कैन बी यूज ऑन बोथ मैन एंड वेमेन. तो इसमें कोई ये नहीं है कि इट इज़ ओनली मैन फॉर वेमेन. एंड इसके कई सारे वेरियंट्स हैं जैसे मैंने बोला, और ये मुझे पर्सनली 499 का मैंने लिया था और मैं इसको काफ़ी टाइम से यूज़ कर रही हूँ. आई हैड इट, आई बॉट इट अराउंड जुलाई, और तब से मैं इसको यूज़ कर रही हूँ. और मैं देखती हूँ कि हाँ ये मेरे को फेस से गंक रिमूव करने में
पॉसिबल है, इससे आराम से निकल सकता है गंक. बट यू हैव टू बी रियली केयरफुल दैट यू डोंट ओवर डू इट. यू हैव टू कीप इन माइंड कि प्रेशर ज़्यादा नहीं लगाना. सेकेंडली, आपको इसको ज़्यादा पुल नहीं करना, बिकॉज योर स्किन इज़ रियली सेंसिटिव. यू डोंट हैव टू डू अ रिग्रेस मोशन ऑन इट. एंड दिस एज द पिक्चर शोज इज गोइंग टू टेक आउट द गंक आउट ऑफ योर फेस. सो आई बॉट इट फ्रॉम अमेजोन, बट यू कैन गेट इट फ्रॉम एनी वेयर एल्स. मे बी नायका में भी ये अवेलेबल है. आई विल पुट द लिंक बिलो इफ यू वॉन्ट, यू कैन ट्राई इट. मुझे लगा कि मुझे आपके साथ ये शेयर करना चाहिए, इसलिए मैंने ये आपको बताया. सो इट इज़ नॉट गोइंग टू स्क्वीज एनी थिंग. कोई भी आपका जो पिम्पल होता है, इसे आप स्क्वीज करते हैं तो वो एक मार्क बना देता है, वो नहीं करेगा. मेरा तो सिस्टिक एक्ने है बिकॉज ऑफ द हार्मोन्स, सो दीज थिंग्स आर हैपनिंग टू मी बिकॉज ऑफ दैट. बट इन एनी ऑफ द अदर केसेस यू विल नॉट हैव एनी मार्क्स इफ यू आर यूजिंग इट इन अ कंट्रोल्ड मोशन. So I hope you liked the review and it came in handy. And if you want to consider buying it, I'll put the link below. With that, I'll just wrap it up. You just take very good care of yourself. और क्योंकि हम ज़्यादा बाहर सैलॉन्स में जाना प्रेफर नहीं कर रहे बिकॉज ऑफ द पैंडमिक, तो इसीलिए I thought maybe you will use it to take care of yourself. Until next time, keep healthy, keep safe, and keep that amazing, beautiful smile on your beautiful, lovely face. Take care. Bye-bye.